हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मेडिसिन एंड क्लिप्स। तो आज का हम रिव्यू करने वाले हैं डक्स टैबलेट के बारे में। तो वीडियो के स्टार्ट करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। डक्स टैबलेट, इस टैबलेट का किन समस्याओं में ज़्यादातर यूज़ किया जाता है? जैसे सर्दी, कोल्ड, नाक से पानी का बहना, सर दर्द, हाथ पैर दर्द, इसमें इसका ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। बात करते हैं इसकी कंटेंट की, तो इसका कंटेंट होता है नीमोसलाइड, जो 100 mg में होता है, जो सर दर्द में ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। पैरासीटामोल 325 mg, जो कि फीवर, बुखार, इन समस्याओं में यूज़ किया जाता है। सिट्रीजिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg में होता है, जो कि एलर्जी समस्या जैसे नाक से पानी का बहना, नाक में गचपन आ जाना, इन समस्याओं में इसका यूज़ होता है। इसे मैन्युफैक्चर होरिज़ोन फार्मा करता है। येलो कलर की टैबलेट होती है और इसकी प्राइस की बात करें तो ये 25 रुपीज़ की आपको मिल जाती है 8 टैबलेट्स। और ये आपको किसी भी स्टोर पर अवेलेबल मिल जाएंगी। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स आपको वोमिटिंग, दस्त जैसी समस्या, लीवर की इंजरी भी इससे हो सकती है। तो इसे अपने डॉक्टर की सलाह से ही लें। और वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।